चल यूनिस है। ओके फिटिंग करनी है। ओके अभी ये मैं लेके जा रहा हूँ फिर अलाइनमेंट वाले के पास। वो ये ना बोलेगा ये बोल्ट ढीला है वो ढीला है। ओके जूम करके मामा ये देखा है ना नहीं लगता है। ये देखें इसके अंदर अब बैरिंग डालेंगे। हाँ जी अभी हम इसकी डाल रहे हैं व्हील बैरिंग। अरे व्हील बैरिंग की आवाज़ कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आवाज़ है जैसे चक्की चल रही हो चक्की। अब ये देखें आपके सामने हो गए हैं सारे। आज ना मसला हल करने मामा। मामा ये देखो शेयरिंग असेंबली डाल के देखें आई जगह मामा। हाँ मामा इसके अंदर देखें ना ये प्ले देख। ओए ये प्ले नहीं होती है। अच्छा इनका बोझ खत्म है मामा। इसको अभी खोल के प्रेस कर देता हूँ। ठीक है सही है ठीक है ठीक है अभी सारा कर दूँगा। चलो हमारे गिलास लिया 14 के पानी लिया सारे औजार उतार के ला बोझ से। ये तो फिर मतलब जल्दी खड़क जाती है ऐसे कटाइयाँ छटाइयाँ करने में। ये शेयरिंग असेंबली जो नई डाली ना ये देसी डले हुए हैं सारे। अच्छा ये देसी है। नहीं है रिपेयर है। मैंने तो उस दिन बोल दिया था ये सारी चीज़ें रिपेयर है। अच्छा ये तो कंपनी का है जो। हाँ ये देख इधर ये जेनवन वाला इसके नीचे वाशर कौन रखता है। कोई नहीं रखता है जेनवन वाशर आती नहीं है वाकई में। नीचे वाशर रखी हुई है। अभी ये नट खोलूंगा ये इसलिए वाशर रखी हुई है कि इसके अंदर प्ले है। ये नीचे से नट ऐड करते हुए घूमता है ये। इसको घूमना नहीं चाहिए। अब इसको प्रेस करवा दूंगा। अलाइनमेंट तो वैसे करवानी है ना। सही है इसको खोल के प्रेस करवा दे। ये तो काफ़ी सारा ये देखो ना नीचे वो सारा नज़र आ रहा ये है। देख ना ये प्ले इसको गौर से देख। हाँ बहुत ज़्यादा प्ले है ये है ना गोली के अंदर प्ले है। कर देता हूँ अभी सारा कर दूंगा। सही है। अच्छा जी आप लोग देखिए यहाँ पर ये गाड़ी जो है ना मेरी है। तो मेहरान ये 14 मॉडल है ठीक है ना। इसका अभी काम करवाने के लिए मैं आया हूँ। ये ना झोले ज़्यादा करती है मतलब लोडे छोटे यानी क्या सस्पेंशन इसका मतलब सही नहीं काम किया हुआ है इसका सस्पेंशन का। मामा इसके चमटे ठीक हैं चमटे। हाँ चमटे मेरे मैं वो न्यू डलवाया था असम्बली और चमटे। वाह जी वाह। अच्छा ओए आवाज़ मत ठीक कर। कौन है इतना इतना गाना हो रही सारी आवाज़ याद है ना। आवाज़ मत ठीक कर। अभी इसको खोलते हैं भाईजान। इसको भी प्रेस करवाना है क्योंकि ये लचक मचक ज़्यादा देती है ना इस वजह से इसकी लचक सारी आज बंद करते हैं। वो जिसको मामा बोलते हैं ना स्मूथ ड्राइव ऐसे ही होगी। हाँ स्मूथ ड्राइव चाहिए मुझे इसकी। हाँ जैसे कल्टस की स्मूथ ड्राइव। कल्टस की ड्राइव यार मुझे भूलती नहीं है यकीन मानो कसम खुदा की। मैं ये नहीं कि मुंह के सामने अपने में तारीफ कर रहा हूँ लेकिन उसकी ड्राइव स्मूथ थी और मतलब धक्का महसूस ही नहीं होता था उसके अंदर। चले जी इसकी अभी एवरेज भी हमने सेट करवानी है। ये पेट्रोल पता है कितना एवरेज दे रही है मेरे हिसाब से 10 किलोमीटर। हाँ लेकिन ये 10 किलोमीटर दे रही है। मैंने कल आइडिया लगाया है। हाँ बहुत है ये तो घूम रही है। लोकल डाल के देते हैं चिमटे। ये देख नट ग्लू उठा के लगा दिए यार। किससे कैसे काम करते हैं लोग। ये का नट लगाया हुआ है। ऐसे करते हैं जैसे देख रहे हैं आप। इधर एक तरफ से 14 का एक तरफ से 17 का।
यही तो काम बिगड़े हुए हैं ना, जो सेट करवाने के लिए स्पेशली यहाँ पर आया हूँ मैं। और आप सफ़र भी बता दें कितना सफ़र है। अलीपुर। हाँ सफ़र बता दें कितना किलोमीटर बनता है। मतलब कितना बनता है? 200। आने जाने का तकरीबन 300 बन जाता है, यानी कि एक तरफ का 150 बनता है सफ़र। ये देख लें। अल्लाह माफ़ करे। ये सारा मिस्त्री पे डिपेंड करता है ना। अब वहाँ भी तो मिस्त्री हैं ना, ठीक है ना, वो अगर अच्छा काम करके दें तो फिर यहाँ पर आने की क्या ज़रूरत है। ये तो सारा फिर मिस्त्री पे डिपेंड करता है। अब हम मिस्त्री होते तो फिर हम खुद कर लेते। नहीं सीख सकते यार, हमारे पास इतना टाइम नहीं रहा ना। अब गाड़ी का विज़िट करवा दूँ मैं। ये भाईजान 14 मॉडल गाड़ी है, ठीक है ना, मेहरान, ठीक है। तो सुल्तान बलोच मेरा नाम है। तो आप लोग ये देख सकते हैं, इसका जो मेन रीज़न है, एक तो फ्यूल एवरेज नहीं दे रही थी, और दूसरा जो इसका रीज़न है, ये बबलिंग ज़्यादा करती थी। मतलब ड्राइव के दौरान ना बबलिंग ज़्यादा करती थी, तो जिस वजह से मैं इसको यहाँ पर ले आया हूँ। अब इसकी एवरेज भी सही करेंगे और इसकी बबलिंग जो है ना, ये भी इसकी ख़त्म करेंगे और स्मूथ ड्राइव इसकी करेंगे, ताकि धक्का शक्का महसूस ना हो। हाँ, अब बंदा थक जाता है। जब मैं कल्टस पे आता था ना, तो कल्टस की बात करते हैं, जब उस पर मैं आता था तो मैं रास्ते में किसी जगह के ऊपर सही नहीं निकालता था, और ना ही मैं थकन महसूस होती थी मुझे। इस बार तो मैं भी और मेरी बेगम भी दोनों थक गए हैं, दोनों की मतलब कमर बैठ गई है। तो ये इसने हाल किया है हमारे साथ। 14 की गोटी लेके मैंने 14 की गोटी भी लिया। आज इसका ये सारा रीज़न ख़त्म करते हैं और फिर इसकी स्मूथ ड्राइव करेंगे। जब गाड़ी में स्मूथ ड्राइव ना हो, मज़ा ही नहीं आता चलाने का, सफ़र करने का ही मज़ा नहीं आता। चलो जी, इसका ये सारा सिस्टम खोल के ना फिर सारा सिस्टम दिखाते हैं, क्या क्या इसमें करते हैं हम लोग। ये जो है ना बैरिंग जो निकले हैं भाईजान, ये बिल्कुल ख़त्म है। ये देखो इनके काम चेक। अभी जो है ना न्यू बैरिंग जो है ना डाल रहे हैं। एक मिनट, पिछोरा ने मोल दी ठीक है ना, खोल दिले। हाँ, ये बोली नाम पे मामा ये देखा है ना, नहीं लगता कहना खत्म खत्म है। आवाज के सामने कितनी आवाज? बहु है, बहु है, ने पहले चेक करवाया ना, बहु है। पैसे नहीं है, कपड़े ताजे दे। दो मिस्त्री और आ गए हैं अभी। असल मिस्त्री तो पीछे आपके खड़ा है, उस्ताद यासीन। ओ उस्ताद जी, क्या हाल है? ठीक हो? तो वैसे ठीक है, माशाल्लाह माशाल्लाह। 150 दे दिया क्या? चलाने आराम से, टायर पर क्या खड़े, टायर पर क्या खड़े, आराम से चलाना। मतलब आपसे याद है ना, मतलब वो एक प्रेस करानी है, प्रेस करवा, बल्कि खुद ही प्रेस करेंगे, 60 मरे तो प्रेस मैं डिलीवरी से हम बोर्ड प्लेटा कमजोर है ना, तो पाला चेक करो, ये पाला करा के ना कराऊं, पाला ना काफी ज्यादा कटी नहीं दी है। चलो जी, एक साइड के बैरिंग जो है ना डल चुके हैं इसमें, ये देख लें। और इसके बाद आ चुकी है चाय हमारे लिए। मामू जान थैंक यू सो मच। चाय चल भी डाल, चाय पिला। चाह था पीस में चाह छोड़े नू। हाँ
अभी एक साइड के बैरिंग जो है ना डल रहे हैं अभी। जरा वो इनके ना तो बोल देख ले अगर मसला हो तो मैंने ये गाड़ी होती है दूर ना टाइट कर ना तो बोल टाइट करना बिल्कुल ओके। मैं तो काम चालू करना है बोलने का उस्ताद उस्ताद हैं ये में आम नहीं सिर्फ इन्हें हाथ ते जरा ना हथौड़ा को तेज चल दे बाकी उस्ताद है। हाँ इन्हें वास्ते मेरे को लगते गोदे को सड़ना पौधे हैं। अच्छा इनका क्या इशू होंगे लामा वो लगी नहीं खड़ी वो फंसी खड़ी है ना वो बाहर फंस गई क्योंकि इन्हें पंच कितने हुए होंगे ना सारे। अच्छा एक बार तो साथ है ना ये लो साजी चाह पियो सीधी कर ला देवा हाथ से नहीं हाथ से इधर रास्ते रोकी खड़ी होती है कोई मसला नहीं। अच्छा वाल रहा है काट गन वाली ना कोई फायदा जेड़े वाले कहने कि मैं गोदा दुआई है काट गन वाला एक साइड को करेंदा पे। अच्छा अच्छा उस्ताद जी चाह पियो। चलो जी चाय पीते हैं अभी ये काम करना है सारा। अभी भाईजान इसकी फिटिंग करने लगी हैं बैरिंग डाल के दोनों व्हील्स के बैरिंग डल चुके हैं। अभी इनका शोर जो है ना हो गया है ख़त्म। मामू आ रहे हैं और ये आप लोगों को चेक करवाएगा तो इसका जो है ना शोर पहले जब इसको घुमाते थे ना तो गुर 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 की आवाज़ आती थी इसमें से। अब इसको घुमा के जो है ना दिखाएगा मामू तो फिर दिखाते हैं आप लोगों को इसका अब शोर नहीं आएगा। मामू जान इसको घुमा के दिखाएं अब इसमें शोर नहीं आएगा। इसको ज़रा घुमाएं उठा के। पहले जब खोला है तो इसमें से बड़ा शोर था। हाँ अब देखो शोर है ही नहीं। चलें जी अभी इसको सेटिंग जारी है अभी ये लगा रही हैं। हाँ सरदार तू ट्यूनिंग करना अपनी ये चेक कर लो है वाली लाल से जरा। हाँ है वाली ने शक्ल तो से लाल रत्ता तो सब मोटरसाइकिल दे भैया कहे वाले इन्वेस्ट ने है वाले ने होगा। अच्छा ये प्लास्टिक डाल लगा है चल यूनिस है ओके फिटिंग करनी है ओके। अभी ये मैं लेके जा रहा हूँ फिर अलाइनमेंट वाले के पास। वो ये ना बोलेगा ये बोल्ट ढीला है वो ढीला है ओके कर दियो ठीक है। एक